हेलो गाइस, आप लोग ने गार्लिक ब्रेड तो बहुत खाया होगा, लेकिन आज मैं बना रही हूँ चीज़ी गार्लिक बोल। तो इसे बनाने के लिए पहले मैंने ब्रेड ले लिया। ब्रेड की मैंने साइड लेयर को कट कर लिया। ऐसे करके मैंने सारे ब्रेड की लेयर को कट कर लिया साइड वाले। उसके बाद इसे फिर मैंने बेल लिया है। फिर इसके सेंटर में मैंने चीज़ भर के इसे बोल का शेप दे दिया पानी की हेल्प से। फिर मैंने एक प्लेट में तेल लगाने के बाद इसे सबको रख दिया। उसके बाद मैंने एक और दूसरा प्लेट लिया, उसमें ऑयल दिया। फिर इसमें घस करके घसा हुआ लहसुन दे करके इसे फिर गर्म कर लिया। गर्म करने के बाद फिर मैंने इसमें धनिया की पत्ती और चिली फ्लेक्स दे करके इसे वापस से मिक्स कर लिया। फिर सारे बॉल के ऊपर इसे अच्छे से लगा दिया। फिर इसे लगाने के बाद इसके ऊपर मैंने बहुत सारा चीज़ दे करके इसे वापस से बेक कर लिया। फिर बेक करने के बाद मैंने इसके ऊपर से पेरी पेरी मसाला दे दिया। तो बन के तैयार है चीज़ी गार्लिक बोल। ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा।